अस्सलाम वालेकुम। आज हम पकाने जा रहे हैं हलीम। इजी टू मेक है। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये यखनी है, इसमें चिकन बॉयल हो रहा है। 1 kg मैंने चिकन लिया है। बोनलेस नहीं था इसलिए ये वाला चिकन लिया। ये मिक्स पैक मिल जाता है हलीम का, बाज़ार से इजीली मिल जाता है। इसमें चने की दाल, चावल, मूंगी मसूर, माश की दाल और जौ है, इजी मिल जाता है। ये है हलीम मिक्स मसाला। 2 पैक हैं, किसी भी कंपनी का ले सकते हैं जो आप यूज़ करते हैं। यह है लहसुन अदरक और हलीम बस इसी से बनेगी। ये हमारा चिकन बॉयल हो जाए। ये हमारा चिकन बॉयल हो चुका है और अब इसे हम कढ़ाई से निकाल रहे हैं। हलीम जो है मेरी सिस्टर पका रही है आज मैं ये नहीं पका रही हूँ। चिकन सारा निकल जाए उसके बाद हम आगे बताते हैं कि क्या करना है। बहुत इजी है बनाना और बहुत मज़े की बनती है। यखनी में हमने वो भीगी हुई दालें डाल दी है सारी पकने के लिए। और इसके साथ ही हम इन दालों के साथ ही हम वो मसाला भी डाल देंगे। लहसुन अदरक का 1.5 चम्मच, और अब मसाला। इस मसाले को डाल के इसके अलावा कुछ भी नहीं डालना, नमक ना मिर्च कुछ भी नहीं, क्योंकि ये इतने ही दालों के लिए इतना मसाला काफ़ी है। 2 पैक लेने हैं आपने, क्योंकि एक लेंगे तो फिर नमक मिर्च कम हो जाएगा और हलीम वाइट बनेगी। तो ये 2 पैक काफ़ी हैं इतनी हलीम के लिए। यहाँ पे मेरी सिस्टर चिकन की बोटियों को अलग कर रही है हड्डियों से और उनके छोटे छोटे टुकड़े कर रही हैं। इनको ऐसे तैयार करना है। नहीं जी, हमारी बोटियाँ तैयार हैं हलीम में डालने के लिए। चिकन की जो बोटियाँ वो तैयार है। चने की दाल में कसर है और पानी कम हो गया, इसलिए इसमें 1 जग पानी और डालूंगी ताकि वो चने की दाल गल जाए और हलीम के लिए जितना पानी होना चाहिए उतना हो जाए। तड़के की तैयारी कर रहे हैं। 2 प्याज छोटे छोटे बारीक काट रहे हैं। हलीम मिक्सचर तैयार हो चुका है, अब इसे घोटना है और इतना पानी होना चाहिए। ये मत फिक्र करें कि हलीम पतली होगी। हलीम पकने के कुछ घंटों बाद बिल्कुल थिक हो जाती है, इसलिए परेशान ना हो कि हलीम पतली होगी। हलीम पतली नहीं बनती है, और थिक हो जाती है क्योंकि चने की दाल पानी पीती है। ये जी हम हलीम को घोट रहे हैं और इसमें जो चिकन की बोटियाँ बना के रखी थी आधी डालेंगे ताकि हलीम थिक हो और हलीम के अंदर भी चिकन का टेस्ट आए। ये इससे ज़्यादा मज़े की बनती है। इस तरह बना के देखिएगा ज़रूर और कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़। और ये एंड पे डालिए और हम इसे मिक्स कर देंगे। और अब हलीम हमारी तैयार है। इसका तड़के की तैयारी करेंगे। फ्राई
पैन में ऑयल गर्म हो रहा है। ये 2 कप ऑयल है। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं अगर आपको ऑयल ज़्यादा पसंद है, लेकिन हम ऑयल कम खाते हैं इसलिए मैंने 2 कप ऑयल लिया है। इसमें बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। अदरक एंड पे डालेंगे। प्याज़ों को डार्क ब्राउन करना है अच्छे तरीके से, और जब ये डार्क ब्राउन हो जाएंगे तब इसमें अदरक डाल के हल्का सा 1 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे और फिर वो हलीम में डाल देंगे। प्याज डार्क ब्राउन हो गया और अब इसमें अदरक डाला, बस इसे हल्का सा फ्राई करना है और इसे हलीम में डाल देना है। जी हमारी हलीम तैयार है। इसको हम आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। बहुत मज़े की बनी है। प्लीज़ एक दफ़ा इस तरह ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े की बनती है। इजी टू मेक है, और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। ये देखिए जी फाइनल लुक। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।